हम लोग मीन समझ लिए, मीडियन समझ लिए। इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि मोड क्या होता है। देखिए मोड क्या होता है, जैसे आपको एक सेट दे रखा है, नंबर्स का क्या दे रखा है, सेट दे रखा है। टोटल कितने नंबर है इससे मतलब नहीं है, आपको बस ये देखना है कि कौन सा नंबर सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है। 6 एक ही बार आ रहा है, 2 एक ही बार आ रहा है, 5 देखेंगे 2 बार आ रहा है, 3 एक ही बार आ रहा है, 4 भी एक ही बार आ रहा है, 7 भी एक ही बार आ रहा है, 11 भी एक ही बार आ रहा है, 13 भी एक ही बार आ रहा है। तो कौन सा नंबर सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है, कौन सा नंबर रिपीट हो रहा है, 5 रिपीट हो रहा है। तो हमारा मोड क्या हो जाएगा, मोड हो जाएगा 5। हमेशा याद रखिएगा मोड का मतलब क्या हो जाता है, जो सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है।